जी बच्चों, हमें खबर मिली है कि हमारे रास्ते में हमारी कार किसी ने छुपा दी है। तो बच्चों, हम लेने जा रहे हैं। हम अपने दोनों ट्रैक्टर को लेने के जा रहे हैं, एक स्वराज और दूसरा स्वराज। चलो हम आगे चलते हैं और देखते हैं हमारी कार कहाँ छुपाई हुई है। तो बच्चों, हमारे दोनों ट्रैक्टर यहाँ से जा रहे थे। अरे बच्चों देखो, मुझे हमारी गाड़ियाँ मिल गई है। शायद ये वही गाड़ियाँ हैं जिसकी हमें खबर मिली थी कि किसी ने हमारी गाड़ियों को मिट्टी में छुपा दिया है। तो हम अपने ट्रैक्टर को थोड़ा सा पीछे लेंगे बच्चों। मैंने ले लिया है। अब हम जल्दी से अपनी कारों को ढूंढते हैं। देखो, इसको हटाते हैं। अरे बच्चों देखो, ये तो हमारी मॉन्स्टर ट्रक है जो कि किसी ने छुपा दी थी। चलो बच्चों, इसको मैं अपनी ट्रॉली में डालती हूँ। अरे बच्चों, और आगे ढूंढते हैं कि यहाँ पर क्या क्या चीज़ है। अरे बच्चों देखो, ये हमारी ग्रीन कलर की बाइक है जो कि किसी ने यहाँ पर छुपा दी थी। इसको भी हम अपनी ट्रॉली में डालते हैं। अब बच्चों, हमें हमारी तीसरी ट्रक गाड़ी ढूंढनी है। अरे बच्चों देखो, ये भी किसी ने यहाँ पर छुपा दी थी। इसको भी मैं ट्रॉली में डालती हूँ। अरे देखो, ये हमारा बतख है जो कि किसी ने यहाँ पर छुपा दिया था। इसको भी मैं इसके अंदर डालती हूँ। लगता है। अरे देखो, सबसे खास हमारा हेलीकॉप्टर जो कि किसी ने रास्ते में ही फेंक दिया था। इसको भी मैं अपनी ट्रॉली में लटका देती हूँ। चलो बच्चों, हम आगे चलते हैं और अपनी इन गाड़ियों को वॉश करते हैं। तो बच्चों, हम अपने दोनों ट्रैक्टर को वॉशिंग सेंटर लेके आए हैं और हम इस जगह अपनी गाड़ियों को वॉश करेंगे। सबसे पहले मैं ये वाली गाड़ी लेती हूँ बच्चों। चलो, हम यहाँ तक ले आए हैं। अब हम इसके ऊपर पानी डालेंगे। देखो बच्चों, अरे बच्चों देखो, ये बिल्कुल साफ़ हो गई है। इसको हम साइड में रखते हैं। अब मैं अपनी बाइक को लाती हूँ बच्चों। देखो, अब इसे वॉश करते हैं। अरे वाह, ये भी वॉश हो गई। इसको भी हम यहाँ पर लगाते हैं। अब हम अपनी तीसरी गाड़ी को लाते हैं बच्चों। देखो, ये वाली। अब इसको भी वॉश करते हैं। अरे वाह, ये भी वॉश हो गई है। चलो, अब हम अपने बतख को लेके आते हैं। इसको भी हम वॉश करते हैं। अरे वाह, ये भी वॉश हो गया है। अब हम इन तीनों को अपनी ट्रॉलियों में डालकर अपने घर वापस ले जाते हैं। और बच्चों, आप हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक ज़रूर करना, जिससे कि सारी वीडियो आप तक पहुंच जाए। और अब हमने हमारी ट्रॉली भी साफ़ कर दी है जो कि गंदी हो चुकी थी। देखो बच्चों, ये ट्रॉली भी साफ़ हो चुकी है। अब हमने ये ट्रॉली भी साफ़ कर दी है। चलो, इनको हम अपने अरे बच्चों रुको, हम अपनी हेलीकॉप्टर को तो भूल गए। इसको भी हम वॉश कर देंगे। अरे नहीं नहीं, इसको वॉश करेंगे तो ये ख़राब हो जाएगा। चलो, इसको वॉश नहीं करते, इसको हम घर पर साफ़ कर देंगे। इसको हम इधर रखते हैं और बच्चों जाते हैं। बाय।